الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وبلده والناس أجمعين حضرات و حاضرین ہر قسم کی تعریف حمد و ثنا بڑائی عظمت و کبریائی اللہ رب العالمین کے لیے ہے جو ہم سب کا تنہا خالق و مالک و مدبر ہے اس کے خالق و مالک و مدبر کے ہونے میں اس کا کوئی شریک نہیں کوئی سہیم نہیں وہ ہر عیب سے پاک ہے تمام قسم کے نقائص سے تمام قسم کے عیوب سے وہ منزہ ہے مبرہ ہے پاک و صاف اللہ تعالیٰ کی جتنی بھی تعریف کی جائے کم ہے اس رب ذوالجلال والاکرام نے بے شمار نعمتوں سے بے شمار انعامات سے بے شمار احسانات سے ہمیں نوازا ہے اگر ہم اس کا شکر ادا کرنے کے لیے نعمتوں کا احصا کرنا چاہیں نعمتوں کو شمار کرنا چاہیں نعمتوں کو گننا چاہیں تو نہیں گن سکتے اس قدر اللہ کی ہم پر نعمتیں ہیں پھر یہ ذمہ داری ہماری ہے یہ اخلاقی فریضہ ہمارا ہے کہ ہم نعمتوں پر اس کا شکر بجا لائیں اور شکر ادا کرنے کی بہترین صورت یہ ہے کہ اللہ ہی کی بندگی کی جائے اور اس کی بندگی میں کسی کو شریک نہ کیا جائے اسی لیے اللہ رب العالمین نے باقاعدہ اس بات کا بندوں کو حکم بھی دیا ہے کہ تم میری شکر گزاری کرو میری ناشکری سے اجتناب کرو ایک اور مقام پر اللہ نے بیان فرمایا کہ اگر میری شکر گزاری کرو گے تو نعمتوں میں اضافہ کروں گا ناشکری کرو گے تو میری پکڑ بہت سخت ہے ایک اور مقام پر اللہ نے فرمایا ما يفعل الله بعذابكم ان شكرتم وآمنتم ایمان لا کر کے اگر تم شکر گزاری کرنے لگ جاؤ تو اللہ کو کیا پڑی ہے کہ اللہ تعالیٰ تم کو عذاب سے دوچار کرے اللہ تعالیٰ تم کو سزا عطا کرے اللہ تعالیٰ کا یہ شوق نہیں اللہ تعالیٰ کی یہ خواہش نہیں اللہ کا یہ منشا نہیں اللہ کا یہ ارادہ نہیں ہے کہ وہ آپ لوگوں کو عذاب سے دوچار کرے بس اتنا کرنا ہے کہ نعمتوں کو ہم جو ہے پا کر کے حاصل کر کے اللہ کا شکر ادا کرنے والوں میں سے ہو جائیں بعدہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر تمام انبیاء و رسل پر بطور خاص ہم سب کے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام کا نزول ہو جنہیں اللہ رب العالمین نے رحمت للعالمین بنا کر ہم سب کے لیے مبعوث فرمایا رہتی دنیا تک پیدا ہونے والے انسانوں کی رشد و ہدایت کے لیے آپ پر اپنے مقدس کلام کو نازل فرمایا اسی مقدس کلام سے
एक मकाम से एक आयत करीमा की आज के इस खुतबे जुमा में आपके सामने मैंने तिलावत की है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया है, किस बात का? कहें आप लोगों से, इन कुंतुम तुहिब्बुनल्लाह, अगर तुम सबका ये दावा है कि अल्लाह ताला से तुम्हें मोहब्बत है, तो फिर उसको साबित करने का एक ही रास्ता है और कोई दूसरे रास्ते नहीं। अल्लाह से मोहब्बत का दम भरने वाले लोग, अल्लाह से मोहब्बत का चर्चा करने वाले लोग, ऐलान करने वाले लोग, तज़किरा करने वाले लोग, अगर अगला काम कर ले जाते हैं तो अपने दावे में सच्चे हैं, अगर वो अगला काम नहीं कर ले जाते तो उनका दावा फजूल है, वो दावे में झूठे हैं। दावा की दलील क्या है? एक आदमी दावा करता है, दावे की दलील होना चाहिए। आपका दावा, हमारा दावा अल्लाह से मोहब्बत का है, तो अल्लाह ने कहा, कहो लोगों से, इन कुंतुम तुहिब्बुनल्लाह, अगर तुम्हारा दावा ये है कि तुम्हें अल्लाह से मोहब्बत है, तो फिर दलील दो। दलील क्या है? फत्तबिउनी, तुम लोग मेरी इत्तेबा करो, मेरी पैरवी करो। अगर नबी की इत्तेबा एक आदमी करता है तो जो अल्लाह से मोहब्बत का दावा है, उस दावे की वो दलील भी दे रहा है, उस दावे का वो सबूत फराहम करता है, वो दावे में सच्चा है, वो बहुत अच्छा आदमी है। लेकिन एक आदमी अगर दावा करे अल्लाह से मोहब्बत का और साथ साथ अल्लाह के रसूल से मोहब्बत का भी दावा करे, लेकिन दलील न दे, इत्तेबा नबी की ना करे, पैरवी नबी की ना करे, इतात अल्लाह के रसूल की ना करे, वो अपने दावे में झूठा, वो सच्चा नहीं है। और इससे बड़ी बात अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान में ये बयान फरमाई कि दावे के साथ इत्तेबाए रसूल दलील में कोई पेश करता है तो साबित हो गया कि वो अल्लाह से मोहब्बत करता है। इतना ही नहीं, इससे बड़ी बात यह है, युहिब्बुकुमुल्लाह, अल्लाह तुमसे मोहब्बत करता है। ये बहुत बड़ा इनाम है, ये बहुत बड़ी नवाजिश है कि एक आदमी अल्लाह से मोहब्बत करे अपनी जगह पर, अल्लाह उससे मोहब्बत करे, ये बहुत बड़ा इनाम। और ये कब होगा? जब आप अल्लाह के नबी की इत्तेबा करेंगे। तो अल्लाह से मोहब्बत के दावे के लिए भी और साथ ही साथ अल्लाह के रसूल से मोहब्बत के दावे के लिए भी, दलील के लिए भी, और अल्लाह ताला आपसे मोहब्बत करे इसके लिए भी, बुनियादी तौर पर जिसकी ज़रूरत है वो इत्तेबाए रसूल है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी। इतना ही नहीं बल्कि अल्लाह ने बयान फरमाया, वयग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम वल्लाहु ग़फूरुर रहीम, अल्लाह सिर्फ तुमसे मोहब्बत ही नहीं करेगा बल्कि तुम्हारे गुनाहों को बख्श देगा। अल्लाह गफूरुर रहीम है, बख्शने वाला, रहम करने वाला। चलिए, यह आयत का तर्जुमा या इसकी तर्जुमानी, इसका खुलासा, इसका मफहूम था जिसे आपके सामने पेश किया गया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस में क्या बयान फरमाते हैं, ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्बा इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही वन्नास अजमईन, तुम में का कोई भी आदमी उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकता जब तक कि मैं उसके नज़दीक उसके अपने माँ बाप, उसकी औलाद और सारे लोगों से कहीं ज़्यादा अज़ीज़, प्यारा और महबूब ना हो जाऊँ। तब मालूम यह हुआ कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे नज़दीक हमारे अपने बाप से भी ज़्यादा अज़ीज़ हैं, हमारी माँ से भी और हमारे ख़ानदान के औलाद से, ख़ानदान के तमाम लोगों से कहीं ज़्यादा अज़ीज़ हैं, कहीं ज़्यादा प्यारे हैं, कहीं ज़्यादा मोहब्बत है। सबसे ज़्यादा मोहब्बत हमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से और होना चाहिए, उसके बग़ैर हम मोमिन नहीं हो सकते, उसके बग़ैर हम ईमान वाला नहीं कहला सकते। बल्कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उमर इब्न अल खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ईमान की नफ़ी, कामिल मोमिन होने की नफ़ी सिर्फ इस वजह से की थी कि उन्होंने कहा था कि आप मेरे नज़दीक सारी कायनात से कहीं ज़्यादा प्यारे और अजीज़ और महबूब हैं, मेरे नफ्स से ज़्यादा नहीं। आपने कहा मोमिन नहीं हो, देखा आपने। फिर उमर इब्न अल खत्ताब ने कहा मेरे नफ्स से ज़्यादा आप अजीज़ हैं, तो कहा अब मोमिन हो गए, आप अब ईमान वाले हो गए। तब हमारे नज़दीक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी जानों से ज़्यादा, हमारे माँ बाप से ज़्यादा, कायनात में जितनी चीज़ें उनसे ज़्यादा, हमारे रिश्तेदारों से ज़्यादा हमारे नज़दीक अज़ीज़, महबूब, प्यारे। नबी की शख्सियत को लेकर के, नबी अलैहिस्सलाम की सीरत को लेकर के, नबी अलैहिस्सलाम की ज़ात को लेकर के अगर कोई आदमी खिलवाड़ करता है,
कोई आपकी इज्जत से खेलता है, आपको बदनाम करने की कोशिश करता है, आपके शान में गुस्ताखी की कोशिश करता है, हमारे नज़दीक आप इतने अज़ीज़ प्यारे और महबूब हैं कि ज़रूरत पड़ने पर हम सब कुछ इसके लिए निछावर कर सकते हैं। क्यों? इसलिए कि मोमिन होने का तकाज़ा ही यही है। अगर ये नहीं तो हम मोमिन नहीं, ये है तो हम ईमान वाले हैं। लेकिन इस सिलसिले में बुनियादी तौर पर जिन बातों को जानने की ज़रूरत है वो क्या? मोहब्बत का इजहार कैसे करना है? अल्लाह के नबी से हमें मोहब्बत है, अल्लाह के नबी से हमें उल्फत है, तो लिहाजा मोहब्बत का इजहार करने का तरीक़ा क्या है? इत्तिबा, आपकी पैरवी। वो दायरा जो हमको बताया गया, वो उसूल जो हमको दिए गए, वो जवाबित, वो तरीक़े, वो रास्ते जो हमें अपनाने का सबक पढ़ाया गया, उसी को हम अपनाएंगे, उसे छोड़ेंगे नहीं, उसके ख़िलाफ़ नहीं करेंगे। नबी अलैहिस्सलाम की शख्सियत और आपकी इज्जत से खिलवाड़ होता है, आपकी शख्सियत को दागदार किया जाता है, लोग इत्तेहाम लगाते हैं, बहुत सारी बेबुनियाद बातें करने लगते हैं, और दुश्मनान इस्लाम का मंसूबा होता है कि ये मुसलमान जो हैं इनके जज्बात से खेला जाए और इनको बरांगीख्ता किया जाए, इनके तैश को, इनके जोश को, वलवले को बढ़ाया जाए और गुस्से में ला करके इनसे उल्टी सिल्टी हरकतें करवाई जाएं और अपने मकासद को पूरा कर लिया जाए। मुसलमान इसे समझ नहीं पाता, जवान इसे समझ नहीं पाते, मोहब्बत की बुनियाद पर, मोहब्बत के नाम पर शरीयत के ख़िलाफ़ काम करना शुरू कर देते हैं। इस्लाम में इसकी इजाज़त नहीं है, ऐसा आप नहीं कर सकते। इस सिलसिले में इस बात को ज़रूर याद रखिए, अल्लाह के नबी का ज़माना है, नबी की मौजूदगी है, नबी अलैहिस्सलाम के जसद के साथ, नबी अलैहिस्सलाम के ज़ात के साथ अजीब अजीब हरकतें हो रही हैं। तो अल्लाह ताला क्या फरमाता है कुरान मजीद में, 3 आयात, सारे मजमून पर तफसीली गुफ्तगू नहीं हो सकती, इशारतन किनायतन कुछ बातें मैं कर सकता हूँ जुमा खुतबे जुमा में। अल्लाह ने 3 जगह एक बात बयान फरमाई, एक जगह तो अल्लाह ने फरमाया इन्ना कफ़ैना कल मुस्तहज़ीन, ए नबी इस्तेहज़ा करने वाले जितने लोग हैं ना, आपका मजाक उड़ाने वाले, आपका तमस्खुर करने वाले, उनसे निमटने के लिए, उनको सज़ा देने के लिए, उनको उनके अंजाम तक पहुंचाने के लिए आपकी तरफ से तन्हा हम काफ़ी हैं, ये अल्लाह ने बयान फरमाया। पहली बात तो ये। दूसरी बात, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान में क्या बयान फरमाई इसी के हवाले से, या अय्युहर रसूल بلغ ما انزل اليك من ربك فان لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس। اے رسول, आपके रब की तरफ से जो आप पर वही नाजिल हो रही है, जो अहकामात आ रहे हैं, आप उसे पहुंचाइए। अगर आप नहीं पहुंचाएंगे, रिसालत का हक अदा नहीं होगा। ठीक है, अब ये पहुंचाने का काम जब नबी शुरू करेंगे तो रास्ते में रोड़े अटकाए जाएंगे ना, नबी को तकलीफ का सामना होगा, आपकी इज्जतों से खेला जाएगा, आपके लिए बहुत सारे मसाइल खड़े किए जाएंगे। अल्लाह ने बयान फरमाया वल्लाहु यासिमुका मिनन्नास, और अल्लाह ताला लोगों से आपको महफूज रखेगा। अल्लाह अकबर। पहली बात यह है कि आपका मजाक उड़ाने वालों को सजा देने के लिए हम काफ़ी हैं। दूसरी बात यह है कि रोड़े अटकाने वाले, आपके रास्ते में मसाइल पैदा करने वाले, खड़ा करने वाले जितने होंगे, वल्लाहु यासिमुका मिनन्नास, अल्लाह ताला ऐसे लोगों से आपको महफूज रखेगा, आपकी हिफाजत करेगा। एक और मकाम पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली देते हुए बयान फरमाया, क्या? इन्ना आतैनाकल कौसर फसल्ली लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानिअका हुवल अबतर। बिला शुबा, इसमें कोई शक नहीं, इसमें कोई शुबा नहीं, हमने आपको खैर कसीर दिया है। रब के लिए आप नमाज पढ़िए, रब के लिए आप कुर्बानी दीजिए। जब ये काम आप करने लगेंगे तो ऐसी सूरत में मसाइल पैदा होंगे, मुश्किलात आएंगी, परेशानियों से दो चार होना होगा, तो फिर याद रखो इन नशानी अका हुवल अबतर। ये जितने भी आपके दुश्मन हैं ना, जो आपकी शख्सियत से, आपकी ज़ात से, आपकी इज्जत से खेलते रहते हैं, ये जितने भी दुश्मन हैं यही बेनाम व निशान हो जाएंगे, यही दुम कट्टे हैं, यही दुम बुरीदा हैं, आपका नाम हमेशा बाकी बरकरार रहेगा।
وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ, आप ही के लिए आपके जिक्र को हमने बहुत बुलंद कर दिया है। إِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ, आप अखलाक के बहुत ऊंचे दर्जे पर फाइज हैं। तसल्ली अल्लाह देता है, दिलासा अल्लाह देता है अल्लाह के नबी को, क्या है? अल्लाह ने कसम खा करके कहा, नून والقلم وما يسطرون ما انت بنعمه ربك بمجنون وان لك لاجرا غير ممنون وانك لعلى خلق عظيم। अल्लाह ताला ने बयान फरमाया, आपके रब के फजल से आप दीवाने नहीं, और आपके लिए कभी ना खत्म होने वाला अजर है, कभी भी खत्म नहीं होगा, इतना अजर हम आपको अता करेंगे। ये सब दिलासा है, तसल्ली अल्लाह के नबी को, क्यों? आज कम नबी अलैहिस्सलाम नज़रों के सामने हैं, उस वक्त नबी अलैहिस्सलाम को ज़ख्मी करने वाले, नबी अलैहिस्सलाम के जिस्म से खून निकालने वाले, नबी अलैहिस्सलाम चादर पहने तो घसीट करके आपसे कहने वाले कि जो माल आया उस माल में से हमको भी माल मिलना चाहिए। अल्लाह के नबी इतनी सारी गुस्ताखियों के बावजूद मुस्कुरा करके कहते हैं, हाँ दो जी माल इनको, अता कर दो माल इनको। ताइफ में औबाशों ने जो इस्तकबाल किया, तारीख में कभी उसको भुलाया नहीं जा सकता, कभी उसे फरामोश नहीं किया जा सकता। अल्लाह के नबी ने आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के सवाल के जवाब में ये कहा था, पूरी मेरी अपनी ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा कठिन वक्त, सबसे ज़्यादा कठिन हालात, सबसे ज़्यादा दुश्वार कुन घड़ी अगर मुझ पर कोई आई है तो मैदान कारजार से हट करके ताइफ के मैदान की। इतनी शरारतें आपके साथ हुई, ऐसी लोगों ने बदमाशियां की, लेकिन अल्लाह ताला का हुक्म क्या है सूरह कलम में नबी अलैहिस्सलाम के लिए? मैं नौजवानों को वही पैगाम देना चाहता हूँ, इत्तेबाए रसूल ये असल असास है मोहब्बत के इजहार के लिए, अल्लाह से मोहब्बत को साबित करने के लिए, अल्लाह के रसूल से मोहब्बत का सबूत देने के लिए, अल्लाह आपसे मोहब्बत करे इसके सबूत के लिए। एक ही चीज़, तीन कामों के लिए एक चीज़ है, अल्लाह से आपको मोहब्बत है, अल्लाह आपसे मोहब्बत करता है, आप अल्लाह के रसूल से मोहब्बत करते हैं, तीनों कामों के लिए एक ही चीज़ है, इत्तेबाए रसूल। मुसलमान होने का दावा, उस दावे की दलील दीजिए आप इत्तेबा के साथ। अगर दावे के साथ इत्तेबा से हट करके ऐसे काम कर रहे हैं आप मोहब्बत के नाम पर जिसमें इस्लाम का कहीं से किसी भी इस्लाम में कहीं उसका सबूत मौजूद नहीं, इस्लाम में उसकी इजाज़त नहीं, तो मोहब्बत के नाम पर ये सारे काम जो किए जाएंगे इसके नतीज ठीक नहीं निकलने वाले, इसका नुकसान ज्यादा होने वाला और हो रहा है, होगा अगर ऐसा ही होता रहा। तब आप ये देखिए, इतने अजीब अजीब मसाइल, तीनों कामों के लिए इत्तिबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम को इतने दिलासे और तसल्ली दिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने। आखिर में सूरह कलम में क्या बयान फरमाया अल्लाह ने, आपको मालूम है? अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बयान फरमाया, फसबिर लिहुक्म रब्बिक वला तकुन कसाहिबिल हूत। ऐ नबी, आप अपने रब के हुक्म से सब्र कीजिए। यह अल्लाह का हुक्म है, किसके नाम? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम। और अल्लाह ताला आगे क्या बयान फरमाते हैं, वला तकुन कसाहिबिल हूत। ये मछली वाले जो बेसब्रे पैगंबर यूनुस अलैहिस्सलाम थे ना, उनसे एक मरतबा बेसब्रापन हो गया, उनकी तरह मत हो जाओ, ये अल्लाह ताला नबी से बयान फरमाते हैं। तो आप अंदाजा लगाइए, नबी ज़ात के एतबार से जिंदा हैं, ज़िंदगी के एतबार से मौजूद हैं, और आपको सब्र की बात कही जा रही है, और आपकी इज्जत से खेला जाता है, आप अलैहिस्सलाम को सुनाया जाता है, बातें की जाती हैं, बुरे बुरे अलकाब से पुकारा जाता है, इसके बावजूद अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम सब्र करते हैं। आज अगर ऐसा होता है तो पहले दर्जे में मुसलमानों की पहली जिम्मेदारी ये है कि ये सब्र का मुजाहरा करें, बेसब्रे बन करके, तैश और जोश में आकर के, वलवले में आकर के ऐसी हरकतें बिल्कुल ना हो जो इनके लिए अपने लिए नुकसानदायक साबित हो, नहीं होना। पहले मरहले में सब्र करना। अच्छा, अब सब्र का मतलब क्या है ये भी समझना ज़रूरी है। सब्र का क्या ये मतलब है, कोई आकर के जी भर करके आपकी पिटाई शुरू कर दे और आप कहें मैं सब्र करता हूँ, क्या ये मसला है सब्र का? सब्र की तीन मफहूम है। पहला मफहूम सब्र का, जितने भी इताअत वाले काम हैं, जितने भी अच्छे काम हैं, उन अच्छे कामों को करते रहने पर जम जाइए, ये सब्र है। नौजवान जायजा ले,
अपना मुहासबा करे कि मैं नमाजी हूँ कि नहीं, मैं तिलावत कुरान करने वाला हूँ कि नहीं, मैं अकीदे में ठीक हूँ कि नहीं। कहीं ऐसा तो नहीं है कि मैं कुछ ऐसे लोगों से, ऐसे गुरुओं से, ऐसे ग्रुपों से जुड़ गया हूँ जिनके अंदर अकायद की खामियों खराबी है, बदअकीदगी पर वो जमा करना चाहते हैं। कहीं ऐसा तो नहीं है कि मैं बदअकीदगी पर तौहीद के खिलाफ कहीं कोई चीज़ हो रही है वहाँ जाकर जमा हो रहा हूँ, वहाँ जाकर इकट्ठा हो रहा हूँ। आपको पहले सब्र करना पड़ेगा। सब्र का मतलब जितने अवामिर हैं, जितने करने वाले काम हैं, उन कामों को करते रहिए, उस करने पर जम जाइए, यह सब्र है। और सब्र का दूसरा मतलब क्या? सब्र का दूसरा मतलब यह है कि जितने नहीं करने वाले काम हैं, आपने उसको छोड़ दिया ना, उस छोड़ने पर जम जाइए। नहीं करेंगे कभी शिर्क, नहीं करेंगे कभी जिना, नहीं पिएंगे कभी शराब, नहीं खेलेंगे कभी जुआ, नहीं लेंगे कभी रिश्वत, नहीं लेंगे कभी जो है फुला फुला पर रिबा और सूद। छोड़ दिया हमने, क्यों? मना किया। इत्तिबा इसी का नाम है। मोहब्बत अगर अल्लाह से आपको है और अल्लाह के रसूल से है, इत्तिबा कीजिए आप, और उस इत्तिबा पर जम जाइए, ये सब्र है। तो पहले मरहले में बहुत सारे दुश्मन ये चाहते हैं कि इनको तैश और जोश में ला करके इस्लाम के खिलाफ इनसे काम करवाया जाए। आप बेसब्रे हो गए ना, सब्र करना चाहिए। चाहे जैसे हालात हों, आपको दीन पर जमना है, ये है सब्र। असल ये वक्त, इस वक्त जो हालात चल रहे हैं ना, ये हालात अपने मुहासबे के हैं, अपने अंदर झांक कर देखने के हैं हालात, कि मुझ में कितनी कमी है, मुझ में कितनी कमज़ोरी है, मैं कितना दीन से दूर हूँ, मैं कितना बदअकीदा हूँ, मैं कितना बदअखलाक हूँ, मैं कितना बेतरतीब हूँ। लिहाजा ये देखना है, मेरे अंदर तरतीब नहीं, मेरे अंदर अखलाक नहीं, मेरे अंदर अकीदा नहीं, ये मुझे इसका जायज़ा लेना है। सिर्फ वक्ती तौर पर तैश में आकर के मोहब्बत के इजहार के लिए कहीं खड़े हो जाना, ये काफ़ी नहीं। अल्लाह की नुसरत के फैसले भी इस पर होते नहीं, नुसरत के फैसले इत्तेबा पर होते हैं। आप अब अंदाज़ा लगाइए, सहाबा से ज़्यादा अल्लाह के नबी से मोहब्बत करने वाला कोई था क्या? कोई नहीं था। सहाबा से ज़्यादा अल्लाह के नबी की इत्तेबा और पैरवी करने वाले कोई थे क्या? नहीं। इतने अच्छे और सच्चे लोग कि दुनिया में जीते जी अल्लाह ने उनके लिए ऐलान कर दिया कि जन्नती हैं। इतने और सच्चे अच्छे लोग कि अल्लाह ने दुनिया में जीते जी उनके बारे में कह दिया मैं तुमसे राज़ी हूँ। लेकिन एक मरतबा छोटी सी गलती हुई तो अब हमको देखना पड़ेगा हमसे कितनी गलतियाँ हो रही हैं। छोटी सी गलती सज़ा मिली है। वो छोटी सी गलती क्या थी आपको मालूम है? मैदान उहद में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, छोटा सा एक पहाड़ है जबलुर रुमात, उस पहाड़ पर 50 तीरंदाज सहाबा को मुकर्रर किया, एक अमीर बनाया। नसीहत नबी की है। क्या नसीहत है? जब तक हम मुकम्मल कामयाबी हासिल ना कर लें, इस जगह को न छोड़ना। इत्तेबा का तकाजा यही था ना कि जगह को न छोड़ें, यही इत्तेबा है। लिहाजा हुआ क्या? नीचे मुकाबला चल रहा है, कामयाबी की शक्ल नज़र आई, मुसलमान माल जमा कर रहे थे, दुश्मन मैदान छोड़ करके भाग रहे हैं, लिहाजा ऊपर जो 50 थे उन्होंने सोचा कि अब कामयाब हो गए, चलो हम भी नीचे जाते हैं और जा करके माल जमा कर दें। नीचे आने लगे, वहाँ जो अमीर थे उन्होंने भी मना किया। अब दो दो बातें आ गई। एक, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तेबा में तकाजा था कि ना निकलें। दूसरा, अमीर उनका भी अपना एक हुक्म था। क्या हुक्म था? ना छोड़ो इस जगह को, अल्लाह के नबी ने मना किया, वो भी खिलाफ वर्जी हो गई। कौन है ये? सहाबा, फतेह मक्का से पहले दीन के लिए लड़ने भिड़ने वाले सहाबा हैं, इनकी फजीलत बहुत ऊंची है। फतेह मक्का के बाद जो सहाबा हुए उनके मुकाबले में बहुत अजमत वाले सहाबा ये। लेकिन जानते हैं आप, जीते जी जन्नत की बशारत जिनको मिली, अल्लाह ताला ने ऐलान किया मैं तुमसे राजी, हमेशा इत्तेबा करने वाले, हमेशा अपना माल निछावर करने वाले, जरूरत पर जान लगाने वाले, अपने जान की कुर्बानी देने वाले। छोटी सी गलती क्या हुई, नीचे क्या आ गए? हुआ क्या आपको मालूम है? एक, दो, तीन, चार नहीं, 70 सहाबाए किराम की जाने गई हैं। 70 सहाबाए किराम, ऐलान हो गया कि अल्लाह के नबी भी इस दुनिया से रुखसत हो गए। सहाबाए किराम हैरान परेशान, ये क्या हो गया? कुछ देर पहले हम दुश्मनों से लड़ते भिड़ते उनको मैदान से भगाने पर मजबूर किए, भागने पर मजबूर किए, वो भाग गए। लिहाजा भी अचानक आफत कहां से, मुसीबत कहां से आ गई कि अल्लाह के नबी के चेहरे को जख्म आ गया।
आपके दांत मुतासिर हो गए, सहाबाए किराम में 70 जाने गईं। अब कुरान कहता है, देखिए यही बात मैं बतलाना चाहता हूँ इसको, अवलम्मा असाबतकुम मुसीबतुन قد أصبتم مثليها قلتم أن هذا قل هو من عند أنفسكم। सहाबा बहुत परेशान होकर के अल्लाह के नबी के पास आए और कहा यह मुसीबत कहाँ से आई, ये परेशानी कहाँ से आई। अल्लाह ने कहा नबी से कहो जवाब में इनको, قلتم أن هذا قل هو من عند أنفسكم, ये तुम्हारे अपने हाथों की कमाई है, ये तुम्हारा अपना मामला है जिसकी वजह से ये मुसीबत आई है। क्या हाथों की कमाई थी, वही ना एक छोटी सी नाफरमानी हुई। अब मुसलमान यहाँ जितने बैठे, मैं भी आपको अपने आप को आपके सफ़ों में रख करके जांचना चाहता हूँ कि हम अल्लाह से मोहब्बत का दावा करते हैं, अल्लाह के रसूल से मोहब्बत का दावा करते हैं, रसूल के ख़िलाफ़ ज़रा कोई कह दे मोहब्बत के नाम पर हम तहश और जोश में ज़रूर आते हैं, लेकिन अब ये देखें कि एक नाफरमानी पर इतना बड़ा नुकसान, वहाँ आज हमारी ज़िंदगियों में हम कितनी नाफरमानियाँ कर रहे हैं, इस्लाम के ख़िलाफ़ काम कर रहे हैं, अपने अंदर हम झांकते हैं, अपना हम मुहासबा करते नहीं। अब वक्त यही आ गया है कि हम पलटें, अपना मुहासबा करें, जायज़ा लें, सब्र करें। सब्र से मुराद क्या है, जितने करने वाले काम हैं उन कामों पर जम जाएं, जितने न करने वाले काम हैं उन न करने वाले कामों को छोड़कर छोड़ने पर जम जाएं। अब ये दो कामों के बाद तीसरा सब्र आता हो, तीसरा क्या, आपसे ज़्यादा अच्छा कोई नहीं, अच्छे काम करते रहते हैं, बुरे काम छोड़ चुके हैं, फिर भी अल्लाह की तरफ से आजमाइश आती है। हदीस में क्या है आपको मालूम है, मन युरीदिल्लाहु बिही खैरन युसिब मिन, अल्लाह जिसके साथ भलाई का इरादा करता है उसको सबसे ज्यादा आजमाता है, सबसे ज्यादा आजमाता है। आपसे ज्यादा अच्छा कोई नहीं ना, आप नमाजों के पाबंद, रोजों के पाबंद, अकीदे में ठीक, अखलाक वाले, तरबियत वाले सब हैं आप बुराई छोड़ चुके हैं, सब कुछ छोड़ चुके हैं, कोई परेशानी आपको नहीं आना चाहिए, लेकिन अल्लाह आपके साथ भलाई का इरादा करता है तो आपको जितना ईमान आपका कवी है उतना आजमाता है। हमारे यहाँ लोगों का तस्वूर क्या है, मैं अच्छा सच्चा बन गया, ईमान वाला, कवी ईमान वाला बन गया तो एक भी तकलीफ आना नहीं चाहिए। नहीं, जितना आपका ईमान कवी होगा उतना कड़ा इम्तिहान होगा आपका, इम्तिहान जुड़ा हुआ है ईमान के साथ। आज हमारा मामला क्या है, हम समझते हैं ईमानी कुव्वत के साथ हमें इम्तिहान ना लिया जाए। कुरान में अल्लाह क्या कहता है सहाबा से, احسب الناس ان يقولوا ان يقولوا آمنا وهم لا يفتنون, क्या लोगों ने यह ख्याल कर रखा है कि हम ईमान लाया कह देने से छोड़ देंगे, इनका इम्तिहान नहीं लेंगे। नहीं, पहले के लोगों को भी इम्तिहान ईमान लाया कह देने से इम्तिहान लिया गया। तो इसका मतलब यह हुआ कि दावा ईमान का हुआ तो इम्तिहान शुरू। आज हम इम्तिहान से भागते हैं, आजमाइश से भागते हैं। अगर इम्तिहान नहीं हो रहा है तो ज़रा सोचने की ज़रूरत है, पता नहीं मेरे ईमान में कहीं कमी तो नहीं है, या अल्लाह का फजल है कि भाई ईमान के दावे के साथ भी इम्तिहान आपका नहीं हो रहा है। तो मैं ये कह रहा था पहले मरहले में हमको सब्र करना चाहिए, तैश और जोश में नहीं आना और इत्तबाए रसूल करना चाहिए। दूसरे मरहले में हमको ये जहन में रखना चाहिए जितने भी लोग अल्लाह के नबी का मजाक उड़ाने वाले हैं, नबी से इस्तेहज़ा करने वाले हैं, अल्लाह का वादा है कि उनको सज़ा देने के लिए हम काफ़ी हैं। आज तक पूरी तारीख में जितने लोगों ने भी नबी का मजाक उड़ाया है अल्लाह ने उनको बख्शा नहीं, अल्लाह ने उनको मुआफ़ नहीं किया, वो सज़ा से दो चार हुए। मिसालें अगर देना शुरू कर दूं तो काफ़ी मिसालें इस सिलसिले में, दो चार मिसालें ज़रूर जहन में रखिए आम आवाम के एतबार से मिसाल इसको जहन में रखिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, नबुवत अता की गई है, रिसालत आपको अता की गई है, और आपको कहा गया अपने करीब रिश्तेदारों को डराइए, आपने सबको ऐलान करके बुलाया। आने वालों में आपका सबसे ज़्यादा चहीता, सबसे ज़्यादा करीबी और ख़ास चचा आपका अबू लहब आ गया, बहुत सारे लोग आ गए, अबू लहब आ गए। अल्लाह के नबी ने ऐलान किया, अल्लाह की बात बयान की। गुस्ताखी का आगाज़ यहाँ से होता है, नबी की शान में गुस्ताखी यहाँ से शुरू होती है। पहली दावत है, पहला मरहला है, करीबी रिश्तेदार हैं, आपका चचा आ गया है आपसे मोहब्बत करने वाला, आपने ऐलान किया सारे माबूदों को छोड़ दो, एक अल्लाह की परस्तिश शुरू कर दो, तो सबसे पहले आपकी शान में गुस्ताखी करने वाला यही था। क्या किया अल्लाह के नबी ने उस मौके पर, जवाब दिया, जितने थे
उन तमामों को आपने कहा या ऐसा कहता वैसे कहता? नहीं, आपने सब्र किया, नतीजे में देखिए आप, अल्लाह का वादा अल्लाह पूरा करता है, इन्ना लनंसुरु रुसुलना वल्लदीना आमनु, जो ईमान वाले हैं और जो हमारे रसूल हैं हम ज़रूर बिज़रूर उनकी मदद करेंगे। इन्नल्लाहा युदाफिउ अनिल्लदीना आमनु, जो ईमान वाले हैं उनकी तरफ से हम दिफा करेंगे। अल्लाह कहते हैं दिफा अल्लाह करने वाला, क्या दिफा किया अल्लाह रब्बुल आलमीन ने? फौरन जवाब में अल्लाह ने कहा तब्बत यदा अबी लहबिन व तब मा अग्ना अन्हु मालुहु व मा कसब, ये नबी की शान में गुस्ताखी करने वाला बचा, महफूज रहा, अपने अंजाम को पहुँचा कि नहीं पहुँचा? आखिरत में भी जहन्नम का ईंधन होगा, वो आग में जाएगा, और दुनिया में भी ऐसी बीमारी में मुबतला होकर के मर गया, खुद उसकी औलाद गढ़े में उतारते हुए घिन महसूस करती थी, लाठियों के डंडों के सहारे से उसकी लाश को जो है धक्के दे करके गढ़े में उतारा गया और ऊपर से पत्थर डाले गए, लिहाजा ये इसका अंजाम हुआ। उसके जिस्म में गिल्टियां निकल आई, गांठियां निकल आई, इस तरह से वो दुनिया से सड़गल करके चला गया। यह अंजाम हुआ नबी की शान में गुस्ताखी करने वाले का। अल्लाह कहते हैं सजा देने के लिए हम काफी हैं। एक और मकाम पर अल्लाह ताला ने, अल्लाह के नबी ने बयान फरमाया, एक ईसाई था नसरानी, मुसलमान हो गया, और सही रिवायत है, ये मुत्तफ़क अली रिवायत में वाकया है, मुसलमान हो गया। मुसलमान हो जाने के बाद अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के पास जो कातिबाने वही होते थे ना, वही आने के बाद लिखने वाले साहबा, उनमें इसका शुमार हो गया। कितनी बड़ी बात हो गई कि ये कातिबाने वही में मकाम पा गया है, और अल्लाह के नबी की मजलिस में बैठकर सूरह आले इमरान और सूरह बकरा ये लिखा उसने। इतना बड़ा कारनामा है इसका, ईसाई मुसलमान हो गया, कातिबाने वही में उसका शुमार, सूरह बकरा सूरह आले इमरान उसने लिखा, और एक वक्त के बाद फिर मुर्तद हो गया, काफिर हो गया। अब काफिर होने के बाद नबी की शान में गुस्ताखी करते हुए लोगों से कहता था वो जा करके, उनको क्या मालूम, उनको क्या आता है, उनको बस उतना मालूम है जितना मैं उनको लिख करके दिया हूँ, मैंने सूरह बकरा सूरह आले इमरान उनको लिख करके दिए, वही उनको पता, इसके अलावा कुछ जानते नहीं है। इस तरह नबी की शान में इसने गुस्ताखी की थी, आप अलैहिस्सलाम की शख्सियत से, आप अलैहिस्सलाम की इज्जत से ऐसे इसने खेला था। क्या हुआ अंजाम मालूम है आपको? जब उसका इंतकाल हो गया, उसके अपने असहाब ने कब्र के गड़ा करके उसको जब दफन किया तो ज़मीन ने उसे कबूल नहीं किया, निकाल बाहर कर दिया है। तो लोगों ने कहा कि ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों का कारनामा है, वो शायद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करने की वजह से इसके साथ इस तरह का मामला कर चुके हैं, और ज़्यादा गहरा गड़ा खोद करके दूसरे मकाम पर इसको दफन करते हैं। दूसरे मकाम पर दफन किया गया, ज़मीन ने निकाल बाहर फेंका है। तीसरे मकाम पर ऐसा किया गया, ज़मीन ने निकाल बाहर फेंका। आंखों से सारा मंजर देखने के बाद वो खुद इस बात के मुअतरिफ हो गए, एतराफ़ करने वाले हो गए कि नहीं, ये नबी की शान में गुस्ताखी का अंजाम है। जिन लोगों ने भी नबी की शान में गुस्ताखी की वो बचे नहीं। अब हमारा अखलाकी फरीजा क्या है? हम सब्र करें, दीन पर जमे रहें, दीन के खिलाफ कोई काम ना हो। दूसरा मसला क्या है? हर नौजवान हम में का, हर आदमी हम में का, हर जिम्मेदार हम में का इस तरह के होने वाले एतराजात के रुदूद को जाने। रद्द क्या है उसका? इसको कहते हैं इल्म। हर एक को मालूम होना चाहिए हमारे उलमा ने, हमारे बड़ों ने ये होने वाले एतराज का क्या जवाब दिया है। बस उस जवाब को याद रखिए आप। उलमा ने बेहतरीन जवाब दिए हैं हर एतराजात के, बेहतरीन जवाब, ऐसे कि वो लाजवाब हो चुके हैं। रुदूद को पढ़िए आप, रुदूद को रखिए। अहले इल्म जो हैं उन अहले इल्म के जवाबात क्या हैं उसका इंतज़ार करके, उन्हीं को जहन में रखकर जहां इस तरह की बातें होती हैं वहां वो जवाबात पेश कीजिए। यही बेहतर अंदाज, खामोश करने का ये सबसे अच्छा अंजाम। आप दलील से, नुसूस से, बराहीन से उसका जवाब दे करके खामोश कराएं। तकरीर के ज़रिए, अब मैं तकरीर कर रहा हूँ, तकरीर के ज़रिए रुदूद कीजिए, तहरीर के ज़रिए रुदूद कीजिए, सब्र करके जो है जवाब दीजिए। और चौथी चीज़ क्या है? प्रेस कॉन्फ्रेंस से बुलाइए आप, प्रेस कॉन्फ्रेंसों को बुला करके वहाँ उसके ज़रिए उसका जवाब दीजिए। अहले इल्म जाएँ, बासलाहियत जाएँ, लिहाजा वहाँ उसके जवाब दिए जाएँ। आखिरी शक्ल ये है कि कानून के वो इदारे जहाँ से इस तरह के लोगों पर कानूनी कार्रवाइयाँ हो सकती हैं, लिहाजा वहाँ के दरवाज़ों को दस्तक दी जाए, अगरचे कि वो अपने मकासद गलत रखते हैं, वहाँ जा कर के दस्तक दी जाए, अपने अखलाक का मुजाहरा किया जाए। किसी ना किसी मरहले में आकर के इन मसाइल का हल निकलेगा। और ये बात याद रखें, सारे दुनिया के इंसानों के दिल
अल्लाह के दो उंगलियों के दरमियान है, वो जब चाहता है उंगलियों को जब चाहता है हरकत देता है और लोगों के दिलों को उलट पलट कर देता है। वो कदीर है हर चीज़ पर। अल्लाह की ज़ात पर यकीन रख करके कानूनी जो इदारे हैं उन कानूनी इदारों को दस्तक देनी चाहिए, वहाँ जा कर के कानूनी कार्रवाइयाँ कर लेनी चाहिए। लिहाजा ऐसे बहुत सारे तुरुक हैं, बहुत सारे रास्ते हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं। ये बात आप याद रखें कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान में ये जो कहा है, हम आपकी बेइज्जती करने वाले, आपकी इज्जत से खेलने वाले जो लोग हैं उनको सज़ा देने के लिए तन्हा काफ़ी हैं। अल्लाह ने यहाँ तक कहा, अलैसल्लाहु बिकाफिन अब्दा, क्या अपने बंदे के लिए अल्लाह तन्हा काफ़ी नहीं है? अल्लाह काफ़ी है। एक और जगह अल्लाह ने कहा, फसयकफीकहुमुल्लाह, इनके लिए तो अल्लाह तन्हा काफ़ी है। और आपको मालूम है सीरत की किताबों में ये बात लिखी गई है कि अल्लाह के नबी के ज़माने में नबी अलैहिस्सलाम से तंग आ करके उस वक्त के दुश्मनों ने नबी अलैहिस्सलाम को कत्ल करने के लिए, आप अंदाज़ा लगाइए यहाँ तक भी सोचा गया है। ये कितनी बड़ी गुस्ताखी है, कितनी बड़ी तौहीन, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने के लिए 1, 2, 3 नहीं 17 मरतबा मंसूबे किए गए हैं। कितनी मरतबा! लेकिन अल्लाह ने कुरान में क्या कहा, अल्लाह आपको लोगों से बचाएगा। वो सारे 17-18 मरतबा जो भी इन्होंने साजिशें की हैं, अल्लाह ताला ने आपकी हिफाजत की, आपको महफूज रखा। आज भी हम यही समझेंगे कि हम हमारा काम करें, इत्तेबा करें, जो रास्ते शरीयत के हैं वो रास्ते अपनाएंगे, जो रुदूद हैं उन रुदूद में उसका जवाब देंगे, सब्र से काम लेंगे, मुसाबरत करेंगे, अपने बड़ों के ताबे होकर के चलेंगे, होशमंद बाअख्लाक अहले इल्म और बहुत बड़े जिम्मेदारान जो हैं उनके हिदायत पर आगे बढ़ेंगे। तो मेरा ख्याल ये है कि हमारा ये इत्तेहाद, हमारा ये सब्र, हमारी ये अखलाक का, अच्छे अखलाक का मुजाहरा बेहतरीन नताइज पैदा करेगा, वगरना हम बहुत ज़्यादा नुकसान का सामना करने वालों में से होंगे। हुआ भी ऐसा नुकसान। अजीब मसला ये है, हमारा नौजवान तबका किसी के काबू में आना नहीं चाहता, किसी के ताबे होना नहीं चाहता, किसी की बात सुनना नहीं चाहता। और हमारे यहाँ लोगों का हाल क्या है, नौजवानों को अगर आप कह दें, बड़ों को बूढ़ों को कह दें आप खड़े हो जाओ, एक आवाज़ पर खड़े हो जाएंगे। क्यों? उलवला है, खड़े हो जाओ, सब खड़े हो जाएंगे। अब अगर वही आदमी कहे बैठ जाओ, बैठने के लिए तैयार नहीं। हाल क्या होगा हमारा, परेशानी क्या होगी हमारी? खड़ा तो कर दिया हमने लोगों को, बैठने के लिए लोग तैयार नहीं है, जबकि बैठना ज़्यादा ज़रूरी है मसाइल से बचने के लिए, परेशानियों से महफूज रहने के लिए, नुकसान से महफूज रहने के लिए। हम तैश में खड़े तो हो जाते हैं लेकिन बैठने की बात कही जाए तो बैठने के लिए तैयार नहीं। हमारा मसला बड़ा अजीब हो चुका है। इसीलिए इस बात को याद रखिए, पहले ये है कि हम दीन की तरफ पलटें, हम दीनदार बनें। हर नौजवान अपना जायज़ा ले, और अगर वो किसी तंजीम से जुड़ा है, किसी ग्रुप से जुड़ा है, उस ग्रुप के कायदे कानून में एक कानून बनाया जाए कि हमारे यहाँ इस कायदे से, इस कानून से जुड़े हुए जितने भी ग्रुप के लोग हैं, नौजवान हैं, वो 5 वक्ता नमाजों की पाबंदी मस्जिद में पहुंचकर मस्जिद को आबाद करके करेंगे। दूसरा, अकीदा अपना सही रखेंगे, बदअकीदगी नहीं। तीसरा ये कि लोगों के साथ मामला ठीक करेंगे। चौथा ये कि जिस किसी से हमारा उठना बैठना जहाँ कहीं हो, चाहे मुस्लिम गैर मुस्लिम कहीं भी हो, अच्छे अखलाक का मुजाहरा करेंगे। ये वक्त की एक बहुत अच्छी अहम ज़रूरत है। मैं बात बता रहा था, 2-4 और बातें बताकर, तमसीली बातें बताकर बात बयान कर ख़त्म करूँगा। लिहाजा अल्लाह ताला ने किसी को नहीं बख्शा, किसी को अल्लाह ने नहीं छोड़ा जो नबी अलैहिस्सलाम की इज्जत से खेलते रहे। मैंने मिसाल दी नबी के रिश्तेदार की, मैंने मिसाल दी एक मजूसी, एक जो है नसरानी की। इसके अलावा मिसालों के एतबार से बहुत सारी मिसालें, उन मिसालों में एक मिसाल देखी आप, हाकिम वक्त। बसा औकात ऐसा होता है, हुकूमत की ताईद रहती है अपने मकासद को पूरा करने के लिए, हुकूमत के बड़े कारिंदे क्या करते हैं, सपोर्ट करते हैं, या कभी हुकूमत ही इसमें हिस्सा लेती है, ऐसा होता है। लिहाजा इस तरह की मिसाल माजी में भी है। अल्लाह के नबी का ज़माना है, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने दावती काम शुरू किया तो बादशाहों के नाम आपने खतूत लिखे। वो जो बादशाहों के नाम आपने खतूत लिखे, उन खतूत में शाह ईरान, जिसको फ़ारस कहते हैं, शाह फ़ारस, लिहाजा रूम व फ़ारस बहुत मारूफ थे उस मौके पर, शाह ईरान के नाम आपने ख़त लिखा था। अब्दुल्लाह इब्न हुज़ाफ़ा अस्सहमी जो सहाबी हैं, उनके हाथ ही ख़त दे करके भेजा, जाओ जा करके पैगाम पहुँचाओ मेरा। ख़त ले करके सहाबी पहुँचे हैं,
लिहाजा उस ख़त को उसने पढ़ा जिसमें तौहीद की तालीम थी, अल्लाह के नबी की नबूवत और रिसालत को मानने का सबक दिया गया था और ये कहा गया था कि मान जाओगे तो अजर के मुस्तहिक हो जाओगे, इनकार करोगे ठुकरा दोगे तो तुम्हारी जितनी रियाया है उनका वबाल भी तुम पर आ जाएगा। ये सारी बातें उसमें रखी हुई थी। तौहीन की उसने ख़त को फाड़ करके टुकड़े टुकड़े कर दिया ख़त के, तकब्बुर में गुरूर में आकर के उसने इस तरह का मामला किया था। सहाबी वापस पहुँचे, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम को पैगाम पहुँचाया कि उसने आपके ख़त की तौहीन की है, उसने आपके ख़त की तौहीन की है, इस तरह उसने टुकड़े टुकड़े करके ख़त को फाड़ दिया है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस मौके पर फरमाया था कि अल्लाह जिस तरह इसने ख़त के टुकड़े टुकड़े कर दिए हैं, इसकी हुकूमत के भी टुकड़े टुकड़े कर दे, इसकी हुकूमत को भी पारा पारा कर दे। उसके बाद आपने ऐलान ये भी किया था कि कैसर के बाद कोई कैसर आने वाला नहीं, किसरा के बाद कोई किसरा आने वाला नहीं, और एक ज़माना आया भी ये कैसर और किसरा अपने अंजाम को पहुँच गए, वहाँ का माल मुसलमानों के हाथ में आ गया और मुसलमानों ने उसको जो है तकसीम किया अपने जो है मुकाबला करने वाले मुकाबला करने वालों में। लिहाजा उस मौके पर क्या हुआ, इधर अल्लाह के नबी ने बद्दुआ की और आपकी बद्दुआ कबूल हो गई। कोई दूर का आदमी नहीं, उसको उसके अंजाम तक पहुँचाने के लिए शाह किसरा, शाह ईरान, शाह फारस को जो है उसके अंजाम तक पहुंचाने के लिए कोई दूसरा नहीं खड़ा हुआ, उसी का बेटा खड़ा हुआ, उसी के बेटे ने उसको कत्ल कर दिया है। अल्लाह ताला के दो उंगलियों के दरमियान सबके दिल हैं, वो कब भी पलट सकता है, किसी भी तरह का मामला किसी से भी ले सकता है, कैसे भी हो सकता है, वो अल्लाह ताला हर चीज़ पर कादिर है। हम सोच भी नहीं सकते हैं वहाँ से रास्ते निकल सकते हैं। ज़रूरत इस बात की है कि हम इस बात को ज़रूर जहन में रखें। सूरह बकरा में अल्लाह ताला ने बयान फरमाया, वइज़ फ़रक़ना बिकुमुल बहर फअंजैनाकुम वअग़रक़ना आला फिरऔन वअंतुम तंज़ुरून। उस वक्त को याद करो, बनी इसराइल से अल्लाह कह रहे हैं, ए बनी इसराइल उस वक्त को याद करो जबकि हमने तुम्हारे लिए समुंदर को फाड़ दिया था और आले फिरऔन को पानी में डुबो दिया था। क्या मालूम हुआ इस टुकड़े से, इस पर गौर करने से क्या पता चलता है, जालिम जब अपने जुल्म की इंतहा को पहुंच जाता है तो फिर अल्लाह ताला उसको सजा देता है। ये फिरौन जालिम था, अपने जुल्म की इंतहा को पहुंच गया तो अल्लाह ताला ने पानी में डुबो दिया आले फिरौन को, और जो मजलूम होते हैं अल्लाह ताला उनकी मदद करता है। अल्लाह ने उनके लिए समुंदर को फाड़ दिया है, रास्ते बना दिए हैं, आंखों से देख रहे हैं फिरौन आले फिरौन का डूबना, आंखों से मुशाहदा किया अपना बचना और मैदान में आ गए और पूरी तरह से अमन अमान पा गए। तो लिहाजा अल्लाह ताला मजलूमों की मदद करता है। आज अगर हम मजलूम हैं, कोई जालिम है, जुल्म जब इंतहा को पहुंचेगा, जालिम जब अपने इंतहा को आएगा वो अपने अंजाम को पहुंचने वाला है, मजलूम जो होंगे उनकी मदद होगी। लिहाजा ऐसे सूरत में हमें सब्र का मुजाहरा करना है, सब्र से काम लेना है। ऐसे ही वो बादशाह हाकिम वक्त अपने अंजाम को पहुंच गया, लिहाजा हौसला मत हारिए, हिम्मत मत हारिए। अल्लाह ताला की लाठी बे आवाज़ है और अल्लाह ताला मोहलत दे करके, मौके दे करके, शरीरों की शरारत जब इंतहा को आती है अल्लाह पकड़ता है, अल्लाह घात में बैठा हुआ है। लिहाजा अल्लाह ऐसों को बख्शेगा नहीं, मगर हमको सब्र से काम लेना है। कभी ज़रूरत पड़ जाए, दो थप्पड़ रसीद किए जाएँ, पिटाई का मामला भी आ जाए, तो कभी बड़े मकासद को पाने के लिए ये छोटी सी तकलीफ़ दिक्कत को भी सहना पड़ेगा। नबी ने ऐसा किया, सहाबा ने ऐसा किया, असलाफ ने ऐसा किया, आज भी बहुत से इल्म इस तरह की बातें सहते सुनते हुए जवाब देते हैं। ज़रूरत इस बात की है कि हम बड़ों के ताबे रहें, अहल इल्म के ताबे रहें, सब्र करें, अखलाक का मुजाहरा करें, अपने अकायद को ठीक करें। सबसे पहली बात ये, अपने अकीदे को ठीक करें। आज मैं दो बातें याद आ रही हैं, जुमा में बड़े अरसे के बाद आया हूँ यहाँ के ज़िम्मेदारों के कहने पर, दो बातें मैं सिर्फ आपसे पूछना चाहता हूँ। ये बात बताइए कि लोग अल्लाह को गाली देते हैं कि नहीं देते हैं? लोग अल्लाह को गाली देते हैं। अल्लाह को गाली देना क्या है? अल्लाह को गाली देना ये है कि अल्लाह की औलाद बतलाना। अगर कोई कहे अल्लाह की औलाद है, ये अल्लाह को गाली देना है। अगर कोई अल्लाह ताला की औलाद बतला करके उस औलाद को अल्लाह का शरीक ठहराए, गाली देना है अल्लाह को। ये कुफ्र करना, ये शिर्क करना, ये कब्र परस्ती, ये दीगर हमारे यहाँ दरगाह परस्ती, ये फलां फलां, ये सारी चीज़ें कितने मुसलमान हैं जो नहीं करते बदअकीदगी में।
भाई अल्लाह ताला का हक अल्लाह को पहले देना चाहिए, अल्लाह के हक में किसी को शरीक नहीं करना चाहिए। हम अल्लाह को गालियाँ दें, इसके ख़िलाफ़ तो हमारे सरों पर जू नहीं रेंगती, बस मस्त हैं हम। कितने मुसलमान हैं जो गालियाँ दे रहे हैं अल्लाह को, कितने मुसलमान हैं जो बुरा भला कहते हैं अल्लाह ताला को। इसके ख़िलाफ़ अल्लाह की शान में गुस्ताखी हो रही है, हम लोगों को ज़रा भी एहसास नहीं है। अल्लाह की शान में गुस्ताखी हो, एहसास नहीं। अच्छा चलिए, कितने हैं मुसलमानों की सफ़ों में जो अल्लाह के नबी को, सहाबा को गालियाँ देते हैं, सहाबा को गालियाँ देते हैं, मेम्बरों से गालियाँ देते हैं, हैं ऐसे मुसलमान। अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला को, उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला को, उस्मान रज़ी अल्लाह तआला को, हाँ इसके अलावा ख़ुद अल्लाह के नबी के बारे में भी कभी ये ख्याल है कि असल में नबी आप नहीं, नबूवत किसी और जगह होनी थी, नबी कोई और होना चाहिए था। सारी चीज़ें हमारे यहाँ, हमारे सफ़ों में इस तरह का मामला होता रहता है। इतनी बड़ी गुस्ताखी, इसके लिए हमारे सरों पर जू नहीं रेंगती। एक जाहिल, एक काफिर, एक मुशरिक हो सकता है जहालत में, हो सकता है हमारे दरमियान में जो मुनाफिकीन है उन मुनाफिकीन में से कुछ मुनाफिकीन ने उनको मवाद फराहम कर दिया उसके बलबोते पर। अगर वो इस तरह की बातें कर जाते भी हैं तो हमारा अखलाकी फरीज़ा ये है कि उनको माजूर समझ करके पहले उनकी जहालत को दूर करने के लिए इल्मी दलाइल उनको फराहम कर दिए जाएँ, इतमाम हुज्जत कर दी जाए, तो फिर जा करके मसाइल हमारे हल हो सकते हैं। बहरहाल वक्त की एक अहम ज़रूरत ये है कि हम मुत्तहिद होने के लिए उलमा ज़िम्मेदारान उनके ताबे रहें, अपने अखलाक को बनाएं, अपने अकीदे की इसलाह करें और दीन की तरफ रुजू करें, मसाजिद को सौम सलास से आबाद करें और साथ ही साथ सब्र का मुजाहरा करें, और साथ ही साथ अगर ऐसे एतराज़ात आते हैं तो उलमा के इल्मी दलाइल क्या हैं उन दलाइल को सुन करके उसको याद रख करके अपना इल्म बढ़ाएँ, और साथ ही साथ प्रेस कॉन्फ्रेंसें की जाएँ, तकरीरी रद्द किया जाए, तहरीरी रद्द किया जाए, इस तरह के काम किए जाएं तो इंशाअल्लाह रहमान इसका फ़ायदा होगा और अल्लाह की ज़ात पर कवी यकीन रखा जाए तो मैं ख्याल करता हूँ दुआओं के अहतमाम के साथ नताई जाएंगे। आज के लिए इतनी बातें मैं जो बयान कर चुका हूँ काफ़ी वाफ़ी हैं। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह सारी बातों पर हम सबको अमल करने की तौफीक अता फरमा, हम सब के जायज़ ज़रूरियात को पूरा फरमा, हर आफत हर बला से हमारी हिफाजत फरमा। अक़ूलु क़ौली हाज़ा व अस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन व अस्तग़फिरूहु इन्नहू वल ग़फूरु रहीम। الحمد لله الحمد لله حق حمده والصلاة والسلام على رسوله وعبده وعلى آله وصحبه وفد أما بعد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات عباد الله رحمني ورحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وهم أكبر.